प्यारे बच्चों, देखो पोटैटो। पोटैटो को हिंदी में आलू कहते हैं। यह सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाली सब्जी है। प्यारे बच्चों, देखो टमाटो। टोमेटो को हिंदी में टमाटर कहते हैं। यह लाल और रसदार होता है। प्यारे बच्चों, देखो अनियन। अनियन को हिंदी में प्याज कहते हैं। ये खाने में स्वाद बढ़ाता है। प्यारे बच्चों, देखो कैरेट। कैरेट को हिंदी में गाजर कहते हैं। ये आंखों के लिए अच्छा होता है। प्यारे बच्चों, देखो कैबेज। कैबेज को हिंदी में पत्ता गोभी कहते हैं। ये हरी पत्तेदार सब्जी है। प्यारे बच्चों, देखो कॉलीफ्लावर। कॉलीफ्लावर को हिंदी में फूल गोभी कहते हैं। ये सफेद और स्वादिष्ट होती है। प्यारे बच्चों, देखो स्पिनाच। स्पिनाच को हिंदी में पालक कहते हैं। ये हरी और पौष्टिक होती है। प्यारे बच्चों, देखो ब्रिंजल। ब्रिंजाल को हिंदी में बैंगन कहते हैं। ये कई तरह से बनाया जाता है। प्यारे बच्चों, देखो लेडी फिंगर। लेडी फिंगर को हिंदी में भिंडी कहते हैं। यह लंबी और हरी होती है। प्यारे बच्चों, देखो पीस। पीस को हिंदी में मटर कहते हैं। ये छोटे और मीठे दाने होते हैं। प्यारे बच्चों, देखो रेडिश। रेडिश को हिंदी में मूली कहते हैं। ये सफेद और कुरकुरी होती है। प्यारे बच्चों, देखो क्यूकम्बर। क्यूकम्बर को हिंदी में खीरा कहते हैं। ये ठंडक देता है। प्यारे बच्चों, देखो कैप्सिकम। कैप्सिकम को हिंदी में शिमला मिर्च कहते हैं। यह रंग बिरंगी होती है। प्यारे बच्चों, देखो पंपकिन। पंपकिन को हिंदी में कद्दू कहते हैं। यह मीठा और पौष्टिक होता है। प्यारे बच्चों, देखो बॉटल गोर्ड। बॉटल गोर्ड को हिंदी में लौकी कहते हैं। यह हल्की और सेहतमंद होती है। प्यारे बच्चों, देखो बिटर गोर्ड। बिटर गोर्ड को हिंदी में करेला कहते हैं। यह कड़वा लेकिन फायदेमंद होता है। प्यारे बच्चों, देखो बीन्स। बीन्स को हिंदी में सेम कहते हैं। यह हरी और लंबी होती है। प्यारे बच्चों, देखो गार्लिक। गार्लिक को हिंदी में लहसुन कहते हैं। ये खाने में स्वाद बढ़ाता है। प्यारे बच्चों, देखो जिंजर। जिंजर को हिंदी में अदरक कहते हैं। यह सेहत के लिए अच्छा होता है। प्यारे बच्चों, देखो कॉर्न। कॉर्न को हिंदी में मकई कहते हैं। यह मीठा और स्वादिष्ट होता है। बच्चों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।